हेलो एवरीवन, सलाम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं तबला नवाज अरसान खान आप सबकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरे बहुत ही अच्छे भाई और मेरे दोस्त संगीत गिल साहब, जिनकी दुकान है यहाँ गुजरांवाला पाकिस्तान में, संगीत गिल तबला मेकर, इनके पास मैं आया हूँ और यहाँ पर आकर बड़ी खुशी हुई। और इन्होंने बहुत ही सुरीला काम किया है और बड़ा अच्छा काम किया है और मेरी दुआ है कि मालिक इनको और दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे। और मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप भी संगीत भाई को ज़रूर खिदमत का मौका दें, आप सबको बड़ा अच्छा काम करके देंगे। और आपसे एक और रिक्वेस्ट भी है कि संगीत भाई का यूट्यूब चैनल भी है, संगीत गिल तबला मेकर के नाम से। आप उस चैनल को सब्सक्राइब करें, उसको शेयर करें, उसको लाइक करें और संगीत गिल भाई को आप सपोर्ट करें। और अब मैं आपको इनकी टोनल क्वालिटी चेक करवाता हूँ। ये बायां इन्होंने मेरे लिए बनाया है, तो भी आपको मैं चेक करवाता हूँ थोड़ा।